السلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد باري وجد سبحان اللہ ماشاء اللہ دم بدم لا الہ الا اللہ سبحان اللہ دم بدم لا الہ الا اللہ ذکر جاری میری زبان پر ہے سبحان اللہ ہے تصور میں روزہ اطہر نعت پیاری میری زبان پر ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ ذکر پیاروں کا او ذکر ذکر پیاروں کا چار یاروں کا سبحان اللہ ذکر پیاروں کا چار یاروں کا باری باری میری زبان پر ہے سبحان اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم
إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زينة البزم حضرات علماء الكرام آج کی اس بزم کے صدر نشین برادر محترم مکرم قاری تصور الحق صاحب دامت برکاتہم آج کی اس تقریب میں خصوصی طور پر تشریف فرما زینت القرآ فخر القرآ برادر محترم قاری انوار الحسن صاحب زید لطفہم اور آج کی اس بزم میں میزبان کی حیثیت سے تشریف فرما ہمارے بہت ہی محترم مکرم مہربان حضرت مولانا امداد اللہ قاسمی صاحب دامت برکاتہم اور آج کی اس تقریب میں میرے نفی کے صفر برادر محتشم حضرت مولانا ابراہیم عزیز صاحب حفظ اللہ تعالی ہمارے بہت ہی عزیز محترم قاری اظہار صاحب ہمارے بہت ہی قابل احترام بھائی جناب عزیز الرحمن شاہ صاحب اور اس مرکز کے ساتھ وابستہ میرے بہت ہی قابل قدر قابل احترام بزرگ و عزیز دوست آج سے کوئی 11 برس قبل حضرت مولانا امداد اللہ قاسمی صاحب دامت برکاتہم بھی غالباً یہیں پہ تشریف فرماتے مولانا ابراہیم عزیز صاحب بھی میرے اس وقت بھی رفیق صف مسجد چھوٹی تھی لیکن مسجد والوں کے دل بڑے تھے اور اس مسجد میں ایک ہم سب کا میزبان ہم سب کا مہربان وہ حاجی اشرف جسے آج ہم رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہیں میں اگرچہ میرے آنے میں تاخیر ہوئی لیکن جب بھی یہاں سے کوئی جاتا تو جو لوگ میرے حافظے میں محفوظ تھے ان میں ہمارے حاجی صاحب پوری طرح نقش تھے وہ اس لیے نہیں کہ وہ کوئی بڑے سرمایہ دار تھے وہ اس لیے نہیں کہ وہ یہاں پر بہت بڑے ایریے پہ حکمران تھے وہ اس لیے کہ ان کے دلوں میں علماء کی محبت مدارس کی محبت اور مودت تھی اور اگر میں یہ جملہ کہوں کہ وہ دنیا بھر کے مدارس کے ذمہ داروں کے حقیقی لالا تھے وہ حقیقی لالا تھے وہ بے غرضی کے ساتھ ہر آنے والے کو دنیا بھر سے کوئی آ رہا ہے اسے جس محبت اور جس مودت سے وہ پیش آتے تھے آج ہمارے درمیان تو نہیں ہے آج وہ ہم سے بہت دور جا چکے ہیں لیکن ان کا کردار ان کا مشن ان کا یہ مرکز ان کی یہ سوچ آج ہمارے درمیان پوری آب و تاب کے ساتھ مہکتی ہوئی نظر آ رہی ہے
मैं उनकी गिरा कदर खिदमात पर दिल की गहराइयों से उनके जहां उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूं, वहां उनके बेटों के साथ, उनके अजीज़ो अकारिब के साथ अपनी तरफ से और दुनिया भर के अहले इल्म की तरफ से नियाबतन कलिमात ताज़ियत पेश करता हूँ, कलिमात हमदर्दी पेश करता हूँ और दिल की गहराइयों से दुआ को हूँ कि अल्लाह वहदहु ला शरीक उनकी आने वाली मंजिलों को इन मोहब्बतों की नस्बत की वजह से मेरा अल्लाह उनके साथ खैर वाला, बरकत वाला, इज्जत वाला मामला फरमा दे। आमीन। बुलंद आवाज़ से आमीन। ये कुछ लोग होते हैं जिनकी जिंदगी किसी मिशन के साथ होती है और जब मिशन सामने हो वहां सेहत, वहां फुर्सत, वहां बाकी चीजें सानवी हैसियत इख्तियार करती है। आजी साहब के सामने एक मिशन था कि उन्होंने इस मरकज को छोटी सी जगह थी, इसको बनाया, महकाया। आज हमारे दरमियान तो नहीं है लेकिन इसके तरो दीवार हाजी साहब की मोहब्बतों का पैगाम दे रहे हैं। ये मिशन ही है कि मेरे बहुत ही काबिल कदर भाई कारी तसव्वुर अल हक साहब डायलिसिस पे जो पेशेंट हो वो 3 दिन 4-5 से नहीं उठता, लेकिन ये एक मिशन ही का जज्बा है, तड़प है कि 2 दिन पहले बर्मिंघम में तारीखी कॉन्फ्रेंस की और आज इस कदर खराबी सेहत के भी वो पूरी तरह इस मजलिस में तशरीफ फरमा है। मैं ये समझता हूँ ये जो एनर्जी है, ये जो तवानाई है, ये हमेशा मिशन इंसान को पैदा करता है। अल्लाह वहदहु ला शरीक हमारे इन मेहरबानों की कोशिशों को, काविशों को कबूल और मंजूर फरमाए। ऑनलाइन दादुल्ला साहब फरमा रहे थे कि मैं असर का आया हूँ, आपके इंतज़ार में हूँ। ये बड़े लोग हैं और ये इनकी मोहब्बतें हैं, ये इनकी मुबद्दतें हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे कबूल फरमाए। मैं आज आप में से बहुत सारे लोग के इल्म में होगा कि आज कश्मीर के हवाले से लंदन में एक बड़ी रैली थी, एक बड़ा प्रोग्राम था, उसमें शिरकत की और जो हजरात वहाँ पे गए तो उनको पता होगा कि वो खासा जो है वो मुश्किल मरहला था और फिर इसके बावजूद हम पूरी कोशिश थी हमारी कि हम वक्त मुकर्रा पे यहाँ पहुँचे, अल्लाह ने पहुँचा दिया। और सच्ची बात है कि जिस्म इस बात की इजाज़त नहीं देता कि कोई गुफ्तगू की जाए लेकिन दिल पुकार पुकार के कह रहा है नहीं लाजमन की जाए। माशाल्लाह। इसलिए कि जहाँ दिल के रिश्ते होते हैं वहाँ पर जिस्म सानवी हैसियत रखता है, लिहाजा जहाँ मैं हाजी साहब की खिदमात को खराज तहसीन पेश करता हूँ वहाँ उनके बेटों को, अजीज़ व अकारिब को, पहले आप तमाम दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि मौत जिस्म पे आती है, मौत जिस्म पे आती है, मौत कभी किरदार पे नहीं आया। बस जिस्म चला जाता है, किरदार बाकी रहता है। किरदार अनमेंट होता है, किरदार के नकूश ऐसे हैं कि वो हमेशा हमेशा बाकी रहते हैं। आज हाजी साहब तो नहीं है, उनका किरदार महक रहा है। हम में से हर एक सोचे मैं अपनी इस छोटी सी जिंदगी में ऐसा कौन सा किरदार अदा कर रहा हूं कि मेरे जाने के बाद मेरे भी उस किरदार का तज़किरा। बस ये छोटी सी जिंदगी है, इस छोटी सी जिंदगी में हमने कोई किरदार नक्श करना है और जिसने किरदार नक्श कर दिया वो कामयाब और कामरान हो गया, जो किरदार नक्श न कर सका वो नाकाम इंसान हो गया।
मेरे रब ने, मैंने कुरान करीम की आयत करीमा पढ़ी, मेरे रब ने हमारी एक बीमारी का तायुन किया है कि तुम्हें एक डिजीज है, तुम्हें एक बीमारी है, तुम बीमार हो। एक बीमारी की तशवीश मैं करूं, एक बीमारी की तशवीश डॉक्टर करे, हकीम करे, उसमें एहतमाल है, गलती हो सकती है, लेकिन एक वो बीमारी जिसकी तशखीस कायनात का रब फरमाए, जिसकी तशखीस कायनात का रब फरमाए, उसमें एहतमाल कुफ्र है। लिहाजा मेरे रब ने मेरी और आपकी एक बीमारी का जिक्र किया है कि मेरे बंदो, मैं तुम्हारा खालिक रब, मैं तुम्हारा मालिक रब, मैं तुम्हारा राजिक रब, मैं सब कुछ हूं। तुम्हें एक बीमारी लग गई है मेरे बंदो। बीमारी क्या लगी? बल तुकसिरून अल हयात दुनिया, ये डिजीज है जो तुम्हें लगी हुई है। मैं नहीं कह रहा, कायनात का रब कह रहा है। बल तुकसिरून अल हयात दुनिया, तुम दुनिया की जिंदगी को आखिरत की जिंदगी पर तरजीह देते हो। ये बीमारी है तुम्हारी, तुम्हारी बीमारी यह है कि तुम दुनिया की जिंदगी को आखिरत वाली जिंदगी पर तरजीह दे रहे हो। और दुनिया क्या है? मेरे रब ने इसके लिए फरमाया, वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये जो दुनिया है ये एक धोखे का सामान है। आप में से किसी आदमी ने किसी आदमी को नक्शा दिया, उसने घर बनाया था, बनाने वाला जो बिल्डर था वो यहूदी था, ईसाई था, घर बनाया, पैलेस बना दिया, मटेरियल आपकी आंखों के सामने लगाया, लश पश करता हुआ पैलेस। जब उसने घर बना दिया, घर बनाकर बाहर छोटा सा बोर्ड लगा दिया, उस बोर्ड में लिखा, खबरदार इस घर में धोखा है। बस लिखने वाला यहूदी है, लिखने वाला हिंदू क्यों ना हो, लिखने वाला ईसाई क्यों ना हो, लिखने वाला फासिक और फाजिर क्यों ना हो, उसने इतना लिख लिया, खबरदार इस घर में धोखा है। ईमानदारी से बता, अल्लाह के घर में बैठे कोई खरीदने के लिए तैयार होगा? बुलंद आवाज से नहीं। क्यों जी, इतना बड़ा घर, सस्ता, रेट नीचे, मार्केट से बहुत नीचे, कोई लेने के लिए तैयार है? पता नहीं किस में धोखा है, बेसमेंट में धोखा है, बेस कोई अच्छी नहीं बनाई, क्या पता इसने सरिया अच्छा नहीं, सीमेंट के ही खराब कर गया, वरना ये बंदा लिखता तो ना। आए हाय, काफिर कहे घर बनाकर इस घर में धोखा है, इनकी बात पर तो यकीन कर दो, कायनात का रब दुनिया बनाकर कह रहा है इस दुनिया में धोखा है, उस पर यकीन क्यों नहीं? काफर घर पर रहकर के इस दुनिया में धोखा है, उस पे तो यकीन करके खरीदार नहीं बनोगे? कायनात का खाली घर बनाकर कहता है इसमें धोखा है, इसके बावजूद हमें यकीन क्यों नहीं आता? हम तो इसके बने हुए हैं, हमने जिंदगी लगा दी इसी में, तज दी जिंदगी सारी इस दुनिया की खातर, भाई ने भाई के गले को काट दिया, इस दुनिया की खातर बाप ने बेटे को सबा कर दिया, इस दुनिया की खातर रिश्ते टूट गए, इस दुनिया की खातर वतन छूट गए, सब कुछ कुर्बान कर दिया दुनिया में। लेकिन याद रखना इस चीज को बहुत अच्छी तरह से, दुनिया मजमूम भी है, दुनिया महमूद भी है, दुनिया मजमूम भी है और दुनिया महमूद।
محمود بھی ہے. مضموم دنیا کون سی؟ مضموم وہ دنیا ہے جو بندے کو رب سے غافل کر دے. کلبوں اور تھیٹروں میں زندگی گزرے, جس کو کل پینے کے لیے صاف پانی میسر نہیں تھا, آج وہ شراب کے نشے میں دھت ہے. اس کی راتیں کلبوں تھیٹروں میں گزرتی ہیں. یہ مضموم دنیا ہے, اس کی مسمت کی ہے اللہ کے محبوب نے. اور ایک محبوب دنیا ہے کہ جس دنیا کو لے کر اللہ اور اس کا رسول راضی ہو جائے. سبحان اللہ. دنیا میں دونوں طرح کے لوگوں نے زندگی گزاری. کچھ نے دنیا کو لے کر آخرت بنائی, اور کچھ نے اس دنیا کو حاصل کر کے جہنم کو. جنت اور جہنم کیسے ملی؟ امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, بلند آواز سے کہیں تاکہ ہماری تھکاوٹ بھی دور ہو جائے, صلی اللہ علیہ وسلم, کے پاس ایک شخص آیا, سائل تھا. کہنے لگا, حضرت میری امداد کیجئے. تو محبوب دو عالم نے فرمایا, گھر میں تلاش کرو, کچھ ہو تو اس کو دو. کاشانہ نبوت کو کھگالا گیا, کچھ بھی نہ ملا جو اس کے ہاتھ میں رکھا تھا. اور یہ وہ گھر ہے جس میں ایک مرتبہ نہیں, سینکڑوں بار جبریل وحی الہی لے کر اترتے ہیں. اس میں کچھ نہیں ہے دینے کے لیے. تو ایک صحابی کو فرمایا کہ اسے لے جاؤ عثمان کے پاس, عثمان کو کہو کہ اس کے ساتھ خیر کا معاملہ کرے, اس کی امداد. وہ لے کر تو گیا اور دور سے کہیں جا رہا تھا, کہا وہ سامنے گھر ہے حضرت عثمان کا, مجھے کام ہے, تو آپ وہاں چلے جائیں اور کہیں کہ مجھ کو اللہ کے محبوب نے بھیجا. جب یہ قریب پہنچا تو گھر سے ایک عجیب و غریب قسم کی میاں بیوی کے درمیان ایک تکرار کی آواز آ رہی ہے. حضرت عثمان فرما رہے ہیں, بی بی یہ رات کو آپ نے چراغ میں بتی موٹی رکھی تو تیل زیادہ خرچ ہو گیا, چھوٹی بتی رکھی تیل نہ خرچ ہو. اب یہ پریشان, اس کو تو پسینہ آ گیا کہ میں تو امداد لینے کے لیے آیا تھا اور یہ بندہ تو بتی کے لیے لڑ رہا ہے, اس نے میری کیا مدد کرنی کہ بتی موٹی کیوں رکھی, بتی چھوٹی کیوں رکھی؟ میں تو کسی امیر آدمی کی تلاش میں تھا کہ میری مدد ہوتی, میری امداد ہوتی, یہ تو بتی کے چکر میں. اس کا دل ٹوٹا کہ شاید میرے محبوب نبی نے میرے ساتھ کوئی دل لگی ہی. یہ واپسی کے لیے موڑا تو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو لگا کہ باہر کوئی آیا, پھر واپس گیا, باہر نکلے, بلایا, کیوں آئے؟ میں اللہ کے محبوب کے پاس گیا تھا اور محبوب دو عالم نے فرمایا تھا, میں نے عرض کی تو انہوں نے فرمایا کہ عثمان کے پاس جاؤ, تمہاری امداد کریں گے. کہنے لگے اچھا اچھا آؤ, اٹھا بٹھایا. اور تھوڑی دیر کے بعد اب یہ سوچ رہا تھا کہ مجھے کوئی 150 درہم, یہی بڑی اس وقت کی چیز تھی کہ کسی بڑے گھر میں آیا ہوں 150 درہم ملے گا. تو تھوڑی دیر کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھیلی ہے اور وہ تھیلی اس کو پیش کی, کہا اس میں 3000 درہم ہے. 3000 درہم. اب یہ پھر اور پریشان ہو گیا, یا اللہ یہ بندہ ابھی تھوڑی دیر پہلے اپنی اہلیہ کے ساتھ
लड़ रहा था, झगड़ रहा था, उनको थोड़ा सख्ती के साथ पेश आ रहा था कि आपने बत्ती क्यों मोटी रखी, और मुझे तवक्को ये थी कि 50-100 मिलेगा यहां से, तो यहां तो 3000 दिरहम दे दिए। तो कहने लगा, हजरत आप नाराज ना हो तो एक सवाल पूछो। तो पूछो क्यों, क्या बात? कहने लगा, हजरत मैं आया था तो आप एक बत्ती के छोटे और मोटे होने पे उलझ रहे थे अपनी अहलिया मुहतरमा के साथ, और जब आप देने पे आए तो आपने इतनी बड़ी रकम दे दी। तो बर्मिंघम के दोस्तों, सैयदना उस्मान ने एक जुमला फरमाया, और वो जुमला मैं आपके सुपुर्द करना चाहता हूं, और बहुत कीमती जुमला। फरमाया, मेरे भाई, हम अपनी जाती जिंदगी से दुनिया को, माल को इसी तरह बचाते हैं और अपने अल्लाह के रास्ते में इसी तरह लुटाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपनी जाती जिंदगी में तो इसे बचाते हैं, और अल्लाह के रास्ते में इसे लुटाते हैं। पता ये चला, जो दुनिया महमूद तब है कि बंदे का हदफ अपनी जात ना हो, दुनिया महमूद तब है कि वो दूसरों के लिए खैर करने वाला, दूसरों के लिए खैर सोचने वाला, दूसरों के काम आने वाला बन जाए। यही नाफी इंसान हुआ करता है, और हमारे हाजी साहब उन्हीं लोगों में उनका शुमार होता है। इसलिए मेरे रब ने फरमाया, तुम्हारी बीमारी यह है, बल तुसिरून अल हयात अद दुनिया, तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो, और मैं कायनात का रब कह रहा हूं, वल आखिरतु खैर, खैर बमाना अकमल के, वल आखिरतु खैर, दुनिया भी मैंने बनाई है, आखिरत भी मैंने बनाई है, आखिरत दुनिया से ज्यादा काबिल है, और दुनिया में हर चीज को फना है, जवानी को फना, औलाद को फना, वालदेन को फना, दौलत को फना, इक्तदार को फना, हर चीज को फना है, लेकिन आखिरत वाली जिंदगी अब का, जवानी है तो बाकी, नजर है तो बाकी, सेहत है तो बाकी, माल है तो बाकी, बीवी है तो बाकी, जो कुछ अदा करूंगा वो हमेशा हमेशा बाकी रहेगा। वल आखिरतु खैरुन व अबका। लेकिन याद रखना, हां एक चीज, ये बहुत थोड़ा सा वक्त है, बहुत थोड़ा सा। अजमतों वाले रब ने अपनी किताब में कुछ मनाजर बयान किए, मैं एक आग बयान कर रहा हूं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभान अल्लाह। يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا دنیا میں دستور ہے کسی روٹ پہ گاڑی چلے سواری پوری نہ ہو مالک روٹ بدل دیتا ہے کہ اس کا ڈیزل خرچہ پورا نہیں ہو رہا پٹرول پورا نہیں ہو رہا
रूट बदल देता है, सवारी गाड़ी में मौजूद है लेकिन पूरी नहीं आ रही। जहाज के रूट बदल जाते हैं, ट्रेनों के रूट बदल जाते हैं, सवारियों के रूट बदल जाते हैं, लेकिन मेरा रब फरमाता है कि कायनात की इस गाड़ी को दौड़ाता रहूंगा, चलाता रहूंगा, जब तक कि इस पूरी दुनिया में सिर्फ मेरा एक भी सवार बाकी होगा। धन्यवाद। ये जो कह रहे हैं कि ये मदरसा क्या कर रहा है, कहते हैं मदरसा क्या करते हैं, ये जो फजूल मौलवी बैठे हुए हैं ये क्या करते हैं। इन्होंने उस सवार की बका के लिए दिन रात एक किया हुआ है ताकि दुनिया में वो सवार कम ना हो। लिहाजा मैं कहता हूं कि चिटाइयों पे बैठ के रब्बे जुलजलाल की कसम है, दुनिया को मिटाने की नहीं, दुनिया को बचाने की मेहनत हो रही है। बेशक। दुनिया को मिटाने की मेहनत नहीं हो रही, दुनिया को बचाने की मेहनत हो रही है। ये मदरसा वो सवार मुहैया कर रहा है जो अल्लाह की रहमतों के नजूल का जरिया बन रहा है, और जिस दिन एक भी ना हुआ तो अल्लाह क्या फरमाते हैं, यौम तशक्कक़ अस्समाउ बिल-ग़माम व नुज़िला अल-मलाइकतु तंज़ीला। उस दिन मैं गाड़ी रोकूंगा नहीं, रूट बदली नहीं करूंगा, सारी गाड़ी तोड़ दूंगा, सारी गाड़ी तोड़ दूंगा, इसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, इसलिए कि हमने जिसके लिए बनाई थी वो रहा ही नहीं, जिसके लिए कायनात का निजाम चल रहा है वो रहा ही नहीं। मेरा रब फरमाता है तोड़ दूंगा, टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, हशर बपा हो जाएगा, वो नुज़िलल मलाइकतु तंज़ीला, मलाइका उतरने लगेंगे, मैं और आप सारी जिंदगी दौड़ लगाने वालों, नंगे बदन, नंगे पांव, नंगे सर मैदाने महशर में खड़े होंगे, और मेरा रब फरमाएगा ओ फरिश्तों घेरे में ले लो इन्हें घेरे में ले लो, आज भागने की जगह नहीं, आज किसी जगह पुलिस चारों तरफ आ जाए परेशान हो जाते हो, वहां सात आसमानों के मलाइका घेरा डाल लेंगे, दो आवाजें आएंगी, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज इख्तदार किसका, आज इख्तदार किसका, आज बादशाहत किसकी, दो जवाब आएंगे, एक अपनों के लिए एक बेगानों के लिए, बेगानों के लिए जवाब आएगा लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज दबदबे वाले रब की हुकूमत है, और जब अपनों की बारी आएगी अंदाज बदल जाएगा, अल मुल्क यौम इज़िन अल हक लिर्रहमान। सुभान अल्लाह। ओ इबादुर रहमान, और रात की तन्हाइयों में रोने वालों, और रात की तन्हाइयों में मुझसे सरगोशियां करने वालों, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, अल मुल्क यौम इज़िन अल हक लिर्रहमान, आज अगर इख्तदार है
आज अगर बादशाहत है तो तुम्हारे रब रहमान की है। सुभान अल्लाह। मेरे रब ने फरमाया मालिक यौमिद्दीन अल मुल्क यौम इज़िन अल हक लिर्रहमान, ये नहीं फरमाया काजी यौमिद्दीन कि मैं क़यामत के दिन का चीफ जस्टिस हूं, नहीं जज हूं, नहीं मैं उस दिन का बादशाह, मैं उस दिन का बादशाह। क्यों? इसलिए कि काजी पाबंद है कानून का, काजी पाबंद है आर्टिकल्स का, काजी पाबंद है रूल्स का, और बादशाह पाबंद नहीं हुआ करता। काजी ने देखा है कि इस बंदे ने मेरे सामने बंदा मारा लेकिन कानून ने शहादत पूरा नहीं, सजा नहीं दे सकता। काजी पाबंद है कानून का, दस्तूर का, लेकिन बादशाह जो बादशाह है वो बादशाह है। तो मेरा रब बता रहा है कि मैं क़यामत के दिन काजी नहीं हूं, मैं तो बादशाह हूं, और बादशाह भी रहमान इबादुर रहमान के लिए रब रहमान की हैसियत से हो। अल्लाह। हाँ, ये याद रखना कि बादशाह के सामने कानून तो नहीं होता लेकिन सिफारिश तो होती है, सिफारिश तो होती है कि जी फलां का बादशाह के साथ ताल्लुक है, सिफारिश ढूंढी जाती है। तो उस बादशाह के यहां भी सिफारिश होगी, या तो शाफी होगा, आमना का लाल होगा। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमना का लाल शाफी होगा, सिफारशी होगा। वो कितना रब करीम है कि उसने हमें बख्शने के लिए अपना महबूब हमें अता कर दिया। तो उसके लिए फिर कहना चाहिए कि उनके दरबार अकदस में जब भी कोई सुभान अल्लाह गमजदा आ गया, तिश्ना काम आ गया, सुभान अल्लाह गम गलत हो गए, मासियत धुल गई, मगफिरत आफियत का पयाम आ गया, सुभान अल्लाह थे जो लेने गए महबूब में, वो कलाम उसका लेने गए तूर पर, इनके घर खुद खुदा का कलाम आ गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो मेरा महबूब उस दिन शाफी होगा, सब कह दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस दिन उलमा सफारशी होगा, उस दिन शुहदा सफारशी और उस दिन हुफ्फा सफारशी। हाँ, ये जो मदरसे छोटे छोटे मनाहिले साफिया हैं, इनमें पढ़ने वाले ये बच्चे कल इतने मुअज्जज मोहतरम मोहतशम होंगे कि जिन पे जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, मेरा रब फरमाएगा आप इशारा करते जाओ, मैं इनकी जहन्नम को जन्नत से बदलता जाऊंगा। सुभान अल्लाह। लिहाजा मेरे काबिले एहतराम दोस्तों, इन मराकिज में जहां मसाजिद में जहां नमाज रोजे की दावत और तलकीन है, वहां कुरान के मलकूती नगमात इस उम्मत को मुंतकिल किए जा रहे हैं। लिहाजा जहां पर याद रखना
कि जब उम्मत का जोड़ कुरान से पढ़ता है तो उसके दिल में आखिरत की मोहब्बत पैदा हो जाती है। आज हमारे हाथों से कुरान छूट गया। मेरी इतनी दरखास्त होगी कि आज के इस इज्तिमा के हवाले से अगर कोई ज्यादा नहीं हो सकता, एक से दो सफ़े कुरान करीम की तिलावत का मामूल, एक से दो सफ़े आपके घर में खुद भी आपके बच्चे कुरान पढ़ने वाले बन जाए। अगर ये आपने शुरू कर दिया, आपने ला इलाहा इल्लल्लाह रोजाना 100 मरतबा पढ़ना शुरू कर दिया, आपने अस्तग़फिरुल्लाह 100 मरतबा पढ़ना शुरू कर दिया, आपने 200 मरतबा दुरूद पाक की तस्बीहात करना शुरू कर दिया, याद रखो आपकी पटड़ी चेंज होकर जो किसी और तरफ जा रही है वो मदीने की तरफ चलना शुरू हो जाएगा। सुभान अल्लाह, उसका रुख बदल जाएगा। वो जो मजमूम दुनिया थी वो महमूद दुनिया की तरफ बनने लगेगी। फिर दिनों में उलमा की मोहब्बत होगी, नफरत नहीं होगी। फिर मदारिस का काम चमकता हुआ दमकता हुआ नजर आएगा, फजूल वक्त जाया करता हुआ नजर नहीं आएगा। फिर आपको ये लोग जो इन मराकिज में बैठकर मदारिस की सरप्रस्ती करते हुए नजर आए, ये बड़े लोग नजर आएंगे। मेरे बहुत ही काबिले कदर काबिले एहतराम दोस्तों, आइए हम अपने भाई मोहतरम हाजी अशरफ साहब के उस मिशन को आगे बढ़ाएं, आगे जारी रखें और इस मरकज को जिसकी बुनियाद उन्होंने डाली इसको हमेशा इसके साथ वाबस्तगी का इजहार करें। आप खुशबख्ती है कि हमारे अजीज मौलाना कारी इजारुल हक साहब आपको एक बहुत ही सारे नौजवान मिला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी जवानी में खैर व बरकत अता फरमाए। अल्लाह इस मरकज की बहारों में और इजाफा फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो हमें خیر کے کاموں کے لیے ممد اور معامل بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔